मगर क्या हालत था रे? ठीक भी हो? बाहर तो आ रही है भाई बारिश। हट जा रही बारिश दिखाने दे। बारिश आ रही है भाई। कदी बंद हो जाए, कदी रुक जाए, कदी रुक जाए, कदी आ जाए नीरी। सबको गुड मॉर्निंग। छोटे बजाना सुप्रभात। चाचू तो पी ली भाई। ये देखो जराबों की सेल लग रही। कपड़े धोए थे भाई कैल, सूखे नहीं क्योंकि 2-3 दिन हो लिया था उन्हें भी रहे, बारिश आने लग रही। इवरे करेगा कमरे में थोड़ी बहुत एक्सरसाइज।
प्रैक्टिस तो ली थी ख़त्म, दुकान में आ गए थे भाई। 2-3 दिन हो लिए, आराम न तब बारिश कर रखी है भाई। कैल तो सांझ ने करी थी थोड़ी बहुत, सवेरे को नहीं करी थी कैल, फिर भाई तबीयत सी डाउन हो रही थी। उस तय एक दिन पहला सांझ ने थोड़ा चला गया था मैं स्टेडियम में, थोड़ा भाई फिर उल्टी आल्टी लग गई थी, तबीयत डाउन हो गई थी, इसलिए अपने ज़्यादा टाल करनी पड़ी। सवेरे कैल तो सांझ ने तो करी थी, आज फिर भाई बारिश आएगी सवेरे, फिर घर ही करनी कमरे में ही, वही ताते दिखाई दी वही करिए प्रैक्टिस हुई। इसमें भी थोड़ी थोड़ी बारिश आ रही है, नाड़ी नूड़ी भर गई भाई जमा बुढ़े लाल। जी भाई सांझ ने जिम में चल लेंगे भाई। अरे सांझ ने तो मैं बना को नहीं पाऊँ वीडियो, क्यों अकेला जाऊँगा। अगर कोई बंदा हो तो भाई फिर तो बनवाए भी ले वीडियो। और ये प्रदीप बोलता भाई ट्यूशन टाशन जान लग गए, क्योंकि पेपर आने वाली हो रहा है, 10वीं में ये जाता है भाई। सांझ ना अकेला जाऊँगा, तार भी वीडियो तो बना को नहीं पाऊँ, इसलिए भाई आज की वीडियो इतनी थी। और बढ़िया लगा तो वीडियो ना लाइक करा करो, कमेंट करा करो, शेयर करा करो। मिलते हैं अगले व्लॉग में, ध्यान रखिए भाई।